नमस्कार राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्ष शरद चंद्र पवार महानगर व ग्रामीणच्या वतीने जाहीर निषेध महाराष्ट्रातील निवडणुकीत अर्थसंकल्पात दुय्यम स्थान दिले अकोला गांधी जवाहर गांधी जव्हार पार्क अकोला येथे गांधी पुतळ्यासमोर राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्ष शरद चंद्र पवार यांच्या वतीने महाराष्ट्रातील निवडणूक भाजपा पराभवामुळे केंद्र सरकारने अर्थसंकल्पात द्व्यमस्थान दिल्यामुळे जाहीर निषेध करण्यात आला राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्ष शरद पवार अकोला महानगर निरीक्षक गणेश राय यांच्या मार्गदर्शनाखाली प्रदेश उपाध्यक्ष श्यामबाबू अवस्थी यांच्या उपस्थित सरकारचा रोष करीत जाहीर निषेध करण्यात आला यावेळी अकोला महानगर अध्यक्ष मोहम्मद रफीक सिद्दीकी व ग्रामीण जिल्हा अध्यक्ष संग्राम भाऊ गावंडे यांच्या नेतृत्वात यावेळी कार्यकारी अध्यक्ष युसुफ अली जिल्हा महासचिव पिंटू वानखेडे महिला अध्यक्ष शरला वरगट अल्पसंख्याक प्रदेश सचिव शौकत अली शौकत महानगर महासचिव जमील खान पश्चिम विधानसभा अध्यक्ष मेहमूद पठाण युवक शहराध्यक्ष करण दौंड महानगर उपाध्यक्ष पापाचंद्र परवार ग्रामीणचे सर्व पदाधिकारी उपस्थित होती इस देश का अर्थ अर्थसंकल्प जिसमें महाराष्ट्र राज्य को बाजू में रखा गया राष्ट्रवादी के तरफ से हम सब कार्यकर्ता पदाधिकारी इसका निषेध करते हैं इस देश को महाराष्ट्र राज्य से तय भी होना और इस देश में महाराष्ट्र राज्य का सबसे बड़ा योगदान है टैक्स जो पे है वो पूरे राज्य में सबसे ज्यादा महाराष्ट्र राज्य है आज इस महाराष्ट्र राज्य के आदरणीय मुख्यमंत्री शिंदे साहब फणवीस साहब अजित दादा पवार साहब वो इन्होंने दिखला दिया कि ये कितने कमजोर लोग हैं तो अपने स्टेट के लिए कुछ भी ला नहीं सके हम इनका भी निषेध करते हैं जनता जागरूक हो चुकी है आने वाले समय में विधानसभा में महाराष्ट्र की जनता उनको ये सबक देगी इस राज्य के लिए इन्होंने कोई बलिदान या कोई कुर्बानी नहीं दी ये समझ में आता है कि पवार साहब आदरणीय उद्धव ठाकरे साहब राहुल जी ये कितने सक्षम है कि हर ही जाति को हर समाज को लेकर पूरे राज्य को हर देश के स्टेट के राज्य को लेकर चलते हैं लेकिन इस राज्य में ऐसा भी हो रहा है मतभेद किया जा रहा है हम सब मिलकर इनका निषेध करते हैं ये कृषि देश है ये किसानों का देश है इस राज्य में महंगाई आप देख रहे हैं सिर्फ यहाँ पर महाराष्ट्र राज्य में लोगों को जनता को एक लालच देने का काम सरकार कर रही है लेकिन विश्वास लेके लोगों को रोजगार महिलाओं को बचत गट के माध्यम से एक रोजगार का जरिया नहीं कर रही है सिर्फ आश्वासन दे रही है ऐसी सरकार का हम निषेध करते हैं